भाई कितना यम्मी। मजा आने वाला है। हम देखो लड़की कैसे लॉलीपॉप खाती है भाई। तो भाई ये कौन सा तरीका है लॉलीपॉप खाने के लिए? तो भाई ये तो लॉलीपॉप खुद नहीं रहा है, तो लड़का कुछ दिमाग लगा रहा है। तो भाई ये तो ड्रिल मशीन है, तो इसने क्या कर दिया? हम लोग का तो भाई कितना आसान बना दिया इसको।